अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि मस्टर्ड ऑयल राई का तेल कैसे बनाते हैं। ये हम बच्चों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, खास करके ये बच्चों के लिए यूज़ करना है जब उनको कोल्ड एंड कफ की तकलीफ हो जाए, और ख़ास करके सर्दियों में आप इसको एज ए मालिश तेल भी यूज़ कर सकते हैं, रेगुलर यूज़ भी कर सकते हैं। बस इतना है कि जब भी इसको लगाए बेबी पे के ऊपर, तो उसके बाद उसको ज़रा सी भी हवा नहीं लगना चाहिए, या आप बड़ों को भी लगाए तो उसको ज़रा सी भी हवा नहीं लगना चाहिए। तो आइए पहले देखते हैं क्या क्या इसमें यूज़ करना है। सबसे पहले है लहसुन, ये 7 से 8 है, इनको मैंने बारीक कट करके लिया है। मेथी दाना, और उसके बाद है अजवाइन। ये तीनों की तासीर आप देखेंगे कि गर्म रहती है, और ये एज ए डायरेक्टली और इनडायरेक्टली भी हम यूज़ करते हैं जैसे ही हमको कोल्ड एंड कफ कुछ भी हो जाता है तो। और अभी हमने राई का तेल लिया है जो कढ़ाई में गर्म हो रहा है। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे लहसुन। आप जैसे देखेंगे कि ये थोड़ा सा हाई टेम्परेचर पे आ जाए तो उसके बाद हम इसमें सामान डालना चालू कर देंगे। अब ये गर्म हो चुका है। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे लहसुन। इसको गोल्डन ब्राउन होने देना है, काला बिल्कुल भी नहीं होने देना है। और जबकि देखेंगे कि बड़ी चीज़ों को तलने के लिए या फ्राई करने के लिए ज़्यादा टाइम लगता है तो वो सबसे पहले डालनी चाहिए। जैसे तीनों चीज़ों में बड़ी चीज़ लहसुन है, इसलिए हमने उसको पहले डाला है। गैस मीडियम पे रखिए। और जैसे ये थोड़ा सा लाल होने लगे तो इसको गैस की फ्लेम पे कम कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही वो हम दूसरी चीज़ें डालने लगेंगे तो ये अपने आप ही गोल्डन ब्राउन तक पहुंच जाएगा। आप देख सकते हैं कि ये रेडिश होना चालू हो गया है। गैस की फ्लेम मैंने मीडियम कर दी है। अब इसमें हम डालेंगे मेथी दाना। और लास्ट हम डालेंगे अजवाइन। गैस की फ्लेम मीडियम पे रखना है। ये तीनों चीज़ें अच्छे से फ्राई कर लेनी है इसमें। अब गैस बंद कर देंगे हम लोग। थोड़ी देर हिलाते रहना है। आप देखेंगे कि लहसुन एकदम अच्छा गोल्डन ब्राउन हो गया है। बीच बीच में इसको दबाए तो भी चलता है। अब इसे हम थोड़ा ठंडा होने देंगे। रूम टेम्परेचर में आने के बाद इसे हम छान के एक बॉटल में भर के रखेंगे। अब ये तेल थोड़ा सा ठंडा हो गया है तो हम इसको छान के लेंगे, पर छानते टाइम याद रखना है कि आपको ये जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो अच्छे से मसल के ले लेने हैं। आप देख सकते हैं इसमें लहसुन एकदम क्रिस्पी हो गया है। एकदम परफेक्ट ऐसा ही बनाना है। अब आप देख सकते हैं हमारा पूरा अच्छे से छान के हो चुका है। इसको जितना हो सके ले लीजिए तेल इसमें से। देखिए इसमें तीनों चीज़ों की खुशबू आ रही है, मेथी, लहसुन और अजवाइन। अब इसको आप एक बॉटल में भर के रख दीजिए, और जब भी यूज़ कीजिएगा
तो पहले उसे थोड़ा वार्म कर लीजिएगा और उसके बाद ही बेबी पे अप्लाई करना है। और उसके बाद फिर आप इसको एडल्ट पे भी अप्लाई कर सकते हैं, उनकी सर्दी भी अच्छी हो जाती है। इसको नेक पे, उसके बाद चेस्ट पे, पीठ पे और नाक के पास मत लगाइएगा अगर आपका बेबी हाथ मसलता है आँखों के पास। और पैर और हाथों में लगा के ग्लव्स पहना दीजिएगा और पूरा उसको पैक करके हवा ज़रा भी लगने नहीं देनी है। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इसको ज़रूर बना के देखिए और ट्राई कीजिए और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू।